दोस्तों, आप लोग आए दिन टीवी या न्यूज़पेपर में छोटे मोटे भूकंप के बारे में न्यूज़ देखा ही होगा, लेकिन मैं आज आपको इतिहास का सबसे भयानक भूकंप जो कि 23 जनवरी 1556 में चीन के शांसी प्रांत में आया था। दोस्तों, इसके बारे में जानकर आपका भी फेस कुछ ऐसा होगा। यह भूकंप इतना खतरनाक था जिसमें करीब 8,30,000 लोगों की जान ले ली थी, जिसकी वजह से यहाँ की करीब 60% आबादी खत्म हो गई थी। इतना ही नहीं, और यहाँ पर 840 किलोमीटर तक का इलाका पूरा तबाह हो गया। और कुछ नया जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इस